Hi berries, welcome back to my channel. Welcome to my channel if you have landed here for the very first time. Hope you subscribe to my channel, click on notification bell so don't miss out any further updates. You can also follow me on my Instagram or mujhe mere dusre YouTube channel pe bhi subscribe kar sakte ho. Sare link hogi in the description box. Namaste, this is Dvija aur kaise hain aap? This is your sunshine in human form. Aur hum dekh rahe India's Got Latent. Episode number 6 with Vipul Goel and Jok Singh. Let's go, Nishant and Vipul Goel. I am expecting a lot of wit in this video because of Vipul Goel. So let's go. Let's get har baar ki tarah umeed hai video jayega, rahega, maza aayega. We got a confirmation. Okay. Playing. Hello and welcome to India's Got Latent. Ek unnecessary reality show. Is show ka koi point nahi hai, just like life. So wild show. It's a pointless reality show, but it has a very interesting point system. India ke kone kone se log is show mein apna talent dikhane ke liye aayenge. Unke paas keval 90 second honge apna talent dikhane ke liye. लेकिन अपना टैलेंट दिखाने से पहले उन्हें खुद को 10 में से स्कोर देना होगा। टैलेंट दिखाने के बाद हमारे जजेस भी उनको स्कोर देंगे। और अगर जजेस का एवरेज स्कोर वही निकल गया जो पार्टिसिपेंट ने खुद को दिया था परफॉर्म करने से पहले, तो वो पार्टिसिपेंट शो जीत जाएगा और उस दिन के शो के टिकट सेल्स का सारा पैसा उनका हो जाएगा। जी हाँ, इस शो से हमें पता चलेगा कि कौन कितना सेल्फ अवेयर है और इस शो के यूट्यूब व्यूज से हमें पता चलेगा कि कौन कितना बेरोजगार। तो बस शुरू करते हैं। Welcome to India's Got Latent. Okay. Are we ready to start the show? Yay. So make some noise for the panel of the night. Balraj Ghai, Nishant Tanwar, Sonali Thakkar and Vipul Goel. Sonali. Let's go. Both hey, Papa. ये हैं बाबा। एक बार जोरदार ताली हमारे पैनल के लिए यार, कम ऑन। विपुल भाई, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग टाइम फ्रॉम योर ओल्ड एज होम। इज नॉट दैट ओल्ड। हाउ आर यू फीलिंग टुडे भाई? वेरी गुड यार, पहले समय के लिए तालियां, इतनी अच्छी प्रॉपर्टी बनाई है, मजा आ गया भाई। और मुझे ऐसे पता चला कि भाई इतनी प्रॉपर्टी इतनी पॉपुलर हो चुकी तेरी है। मैं बार्बर के पास गया था 10 दिन पहले बाल कटाने, वो ताने मार रहा है यार आप लेटेड पे कब आओगे, समय आपका दोस्त है या झूठ बोलते रहते हो। बोला भाई तू बाल काटना चुपचाप यार, तेरे पास सिर्फ 90 सेकंड है। नाइस, सी आई एम टेलिंग यू बहुत सारी वेट फॉर हिज सेकंड अपीयरेंस ऑन द शो, क्योंकि ऑल द गुड कॉमिक्स आर ऑन टूर। शाम भाई क्या चल रहा है आजकल? बहुत बहुत मस्त, लेटेड ने क्या मचा रखा है। आई ऑल्सो वेंट टू माई बार्बर, तो उसने बोला क्यों आए, उसने भी निकाल दिया आपको। हाँ। भाई आपको हर आदमी निकाल के देता है भाई। Shout out to my butt and तो को पता है बलराज प्रोड्यूसर है, ऑर्गेनाइजर थे पहले। बलराज भाई आप 1 महीने से शूट कर रहे हो तो घर पे वाइफ, 4 महीने से तो घर पे वाइफ को टाइम दे पा रहे हो अब या क्या? नहीं भाई, मतलब मैंने घर पे टाइम दिया तो बच्चे हो गए 2। भाई आपको लेटेंट की नहीं लेटेक्स की जरूरत है। मजा आया, कॉन्डम जोक था, फटना ही था। रोस्ट सो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग यार। गाइज वी हैव अ स्पॉन्सर टुडे, मेक सम नॉइज़ फॉर पॉप यूपीआई। गाइज पॉप यूपीआई इफ यू डोंट नो ग्रेट because that gives me opportunity to tell you. तो पॉप यूपीआई की तरफ से 1 लाख रुपीज का कैश प्राइज। What? Yes. But एक जोरदार ताली हमारे पॉप यूपीआई के लिए यार। That's a lot. Are we ready to start India's Got Latent? Let's go.
So make some noise for the first act. Sharon Verma ke liye zorda taliya, bro. Sharon. Hi. Hi. I'm very new to comedy and I was in Delhi last week at one of these open mics and mere set ke beech mein ek ladka khada hota hai aur kehta hai hasna tha kya? So I was like, haan, gaay chadane to nahi aayi hu main yahan. But it genuinely made me happy kyunki kahin to consent le rahe hain wo log. But my name is Sharon and any guesses where I'm from? Very close, Bihar. Nice, it's good. It's good. But Sharon naam rakh diya mera Bihar mein. Well, Sharon Verma hai wapas to. Teen log bol pa rahe hain. My name too. Mummy, papa aur main. Good. Expect nahi kiya tha. Baaki sab ke liye main Sharon hu. Sharon. Aapko pata hai Bihar itna advanced hai, wahan paternity test nahi hota. Agar aap sure nahi bol pate aur aapka bachcha bol raha hai. Oh my god. So Sid just got real. How is he so weird? And I just want to say that Biharis are the biggest fans of consent. Unki har line mein consent hota hai. It can be anything from ghar aate samay 2 kilo doodh leenge, theek hai. To ghar mein ghus ke goli maar denge, theek hai. Abhi to aap log hans liye warna main yahi kehti ki hans lo, theek hai. Thank you so much for listening. Yeah. You're so good. So song in a Bhojpuri, theek hai. Very good. This is not your first time clearly. No. कितने टाइम से कर रहे हैं आप ये? 5 months. Oh wow. आप सच में बिहार से हैं? हाँ. वहाँ वहाँ पे आप कॉमेडी करते हैं? नहीं. नहीं. अभी कहाँ रहते हैं आप? बांद्रा. Oh, let's go. And yeah, it says you're a weak, independent woman. Yeah. What does that mean? Strong, independent woman मैं बन नहीं पा रही हूँ. क्यों? क्योंकि जनरेशनल वेल्थ नहीं थी मेरे पास, तो मेरे को इंडिपेंडेंट बनना पड़ा. और आई एम जस्ट एट दैट पॉइंट कि मैं किसी भी पॉइंट पे डिपेंडेंट हो सकती हूँ. मतलब आपको थोड़ी बहुत पेट्रियार्की लगेगी. बिहार से हूँ मैं. हेडक्वार्टर है. So I have watched Sharon perform and she has done an amazing job in each and every show. So wow. I was confident that she was going to kill it even today. So I'm so glad that I got to watch her. Let's go! Another one rising. You have said over here that you have a weird laugh. Yeah. Can you demonstrate, please? If you joke, then it says here you're a decent bargainer. So in Bandra, you are saving money in Bandra. हाँ एक्चुअली अगर कोई चीज़ 1000 रुपये में मिल रही है तो मैं बहुत हाथ पैर मार के उसको 990 में ले लेती हूँ. तो हो जाता है वो. बढ़िया. What else man, your strength is your optimistic. Yeah, I'm very optimistic, that's why I'm here. But you did great yaar, you were so good. And your weakness is you cry at criticism. Yeah. Shit. If it hadn't gone well today, I would be breaking down. But yaar, agar aap cries at criticism hai, to please stand up comedy fir zyada der pursue nahi kar paoge. That's why I'm here, because everybody said that I don't have a thick skin, so I thought I'll come here and try it. But you prepared ha? Bahut bezati hogi agle 3 saal, matlab ye profession hi waisa hai. But she's so good. I hope she. She's doing well. She doesn't have to face it. But ruk ja beta. You playega times mein. You plan to pursue this as a career? Yeah. I mean, I want to. I hope she does. So cool, yaar. Sharon, who are the top 3 comics you want to open for? Samay. Just name the 3. Nick again. And Upmanyu. What are you doing on 21st? That is presence of mind. I think you should just name the people there in front of you. You'll do nothing only. Mean. Just kidding. What do you like to open my show on 21st?
I would love to. Let's Wow, we are two already. समय हर शो में से एक ओपनिंग एक्ट उठाता है समय मेरे लिए भी आ गया 5 मिनट आपको शो के बाद ओपन करूंगा आपके लिए any tips you like a lot of women get a lot of hate for doing stand up if something you can tell them I mean last month only I got like a lot of galis like some guy had come to my open mic and then he wrote like some 100 galis So I called my mom crying and she's like Virat Kohli ko bhi bahut kharab kharab bolte hain I was like 300 crore usko mil rahe hain idhar free mein gaali kha rahi hu main is dunga agar comments aate hain na negative to never engage ha usko jaake justify mat karna kyunki wo pura fir series banega to wo bahut I know it just drains you aapne kya kar diya aisa tabhi to main to chhodta hu comments hai mere paas do account ek fake wala bhi hai jo mere ko karta tha I don't that I know ko dam na tha ye sab karta main bhai ऐसे थोड़ी बूढ़े हुए हैं दुनिया देखी हमने समय 10 साल बाद मिलूंगा साले और हरिद्वार में नहीं यहीं पे मिलूंगा हरिद्वार में 10 साल बाद यहीं पे थोड़ा तो ग्रोथ कर लो यार 10 साल बाद ये ग्रोथ रोज यंग लोगों के लिए हम वो फेस पार कर चुके अब कॉन्स्टेंट रही वही बहुत है बहुत सही बस जोरदार ताली फॉर शरण वर्मा यार Sharon Verma ko main deta hu keep it with you I give you a 10 on 10 Sharon you were really lovely she was amazing wow she was amazing Vipul bhai 9 diye Vipul ji 8.5 10 on 10 ye harwayenge from 9 from Balraj that makes your average 9.5 wow I hope she has Hey, no. यार कोई बात Shall नहीं we are very sad that you know what 9000 pop coins you do let's give them all pop coins man zora taliyan for her thank you so much yes and 21st of september for real okay thank you so much wow next we have B. Santosh Patra is bar thankfully ek baar zora taliyan for santosh bhai santosh bhai भाई अब यही करने आएगा तू यही एक्ट है क्या मेरी एक गर्लफ्रेंड है उसके घर जाके मैंने उनके मम्मी पापा को बोलकर लड़की मेरे को पसंद है उन्होंने बोला लड़की के लिए तुम क्या कर सकते हो लोगो इसका फोन इसको हैकल कर रहा है यार ओप्पो का है एक मिनट आपको माइक स्टैंड चाहिए आप ताकि आप पढ़ सकते माइक स्टैंड ले उसके माँ बाप ने बोला उसके माँ बाप ने बोला अपने लड़के के लिए क्या कर सकते हो मैंने बोला उसके एक खून एक बूंद भी खून नीचे गिरने जैसे तैसे करके मेरी शादी पक्की हो गई विश्वास सब पे विश्वास कर लूंगा लेकिन मेरी 21 साल 2 महीने की दोस्ती है उस पर कभी भरोसा नहीं करूँगा 2 महीना इसलिए मैंने ऐड किया कि It's okay. क्योंकि भाई आप इधर देख के बोलिए कोई बात नहीं इधर देख फोन में देखेगा ना इधर देख हमारी और अपने पड़ोसी के जो रहते हैं उनकी दुश्मनी 10 साल की है ये इतनी कट्टर दुश्मनी है आपका पेट खराब है क्या हिंदी में नहीं बोल पाते तो उड़िया में बोल दो कौन से लैंग्वेज में आपको बोलना जो हाँ स्टैंड अप करना है बस आपको कौन से लैंग्वेज में रहने देते हैं कुछ और दूसरा करोगे क्या करोगे दूसरा करो मल्टी टैलेंटेड हो दूसरा सेट शर्ट निकाल दो शर्ट निकाल दे जो करना है कर दे भाई ये करने का तो पैंट भी निकाल दे तू चलो हाँ करो आप क्या मेनी साक्षात बाबा रामदेव बाबा रामदेव का बेटा मिल गया हमें भाई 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 शरीर में भूत भाई आप क्या लस्सी बनाएगा क्या
भाई आप पहले प्लीज टी शर्ट पहन लो. He's showing another thing. अरे हिला रहा भी हिला रहा है. सही सही. I can do with my eyeballs. क्या बात है यार संतोष भाई. ये पहले क्यों नहीं दिखाया. ट्रम्प कार्ड आप छुपा के रखते हो. बढ़िया बढ़िया. लिख के अच्छा हूँ लेकिन बोल नहीं पा रहा हूँ. नहीं नहीं ये बढ़िया. पहली बार है मेरा कभी किधर गया नहीं ना इसीलिए. संतोष मेरे भाई ये कहाँ सीखा आपने ये चीज. ऐसे ही हो जाता है. आपको कब पता चला कि आप ये कर ला सकते हो. ये हो जाता है. जॉगिंग करते करते ऐसे मालूम पड़ा मेरा हो रहा है. ऐसे करके सब हिल रहा है मेरा. आप भाग रहे थे. हाँ भाग रहा. और भागते भागते आपका पेट. हाँ वो हिला. मैंने पूरा हिला दिया उसको. ऐसा ही ऐसे उल्टा भी कर नीचे से ऊपर से सब से खाना नहीं खा सकता है. रिवर्स रिवर्स कर भी है. अंकल लो टाइड हाई टाइड सब दिखा रहा है. मैं एप्स बनाने वाला हूँ. तूने जब ये किया ना बैग से मुझे ऐसे लगा इसका बैग अनुलोम विलोम कर रहा है यार. तो मेरे भाई यहाँ लिखा है आपकी मम्मी आपको संतोषी बुलाती है. ओ संतोषी मत. शादी के बाद माँ बाप के शादी के बाद 20 साल तक मैं नहीं हुआ था. कोई भी पैदा नहीं होता कोई भी. इतनी मेहनतों के बाद होने के बाद आप ये सब कर रहे हो. 20 साल के बाद ये सब देखने को मिल रहा है. काम भी करता हूँ ना इसीलिए इधर आए. तो संतोष भाई आप कह रहे हैं कि 20 साल तक आपके पेरेंट्स को बच्चा नहीं हुआ नहीं. और फिर ये हुआ 15 तो कैसा रिएक्शन था माँ बाप का. देखा रिएक्शन. देखा नहीं रिएक्शन. नहीं देखा मैंने. कहाँ से याद होने वाला है. कहाँ थे आप इतने सालों से यार. काम. This is such a good episode. Last साल तो यार मतलब. दो साल हो गया मुंबई. Kill kill kill. भाई यहाँ लिखा है मेरी बकरी जैसे आवाज निकलती है. हाँ जी हाँ जी हाँ जी. मैं अलग अलग आवाजों से बात कर सकता हूँ. चलो भाई दिखाओ अपना. अलग अलग जान. हाँ कर दो आप. जो एक्सप्रेशन दिया ना भाई ने. भाई इतना ऑथेंटिक था. मेरा बिरयानी बनाने का मन किया था. उड़ीसा में कौन कौन रहता है आपका. मम्मी पापा मैं और कोई. अच्छा आपके बाकी बात... लोग जो उधर के चार करोड़. उड़ीसा में घर पे तो अंतिम रहते हैं. यहाँ आपके लिखा है सोन्स दो सोन गुकु. क्या मतलब है इसका. पता नहीं 150 का मिला लेकिन. क्या बात है. मालूम ये देखता नहीं मैं कुछ भी. मतलब दोस्त लेके गया खरीद में देखता हूँ कौन सा सस्ता है 150 का लेके चलो. ये उतार नहीं तो है. अभी नहीं भाई. यहाँ पे आपने लिखा है मैं अलग अलग आवाजों से बात कर सकता हूँ. मतलब मतलब और कैसे और कौन से आवाजों में बात कर सकता. वैसे जो गूंगा रहता है. गूंगे गूंगा की बात से. हाउ यू डॉग. भाई भाई तो हमारा ऑडिशन ले रहा है क्या. कब से दिए जा रहा है. नहीं सर अभी तो हमें पॉइंट्स दे दे यार. कुछ साल से कुछ किया नहीं था ना तो एक ही बार जो चांस मिला वही. गूंगा कैसे बात करता. एक बार जरा दिखाइए. सॉरी सॉरी ओडिया में. हां गूंगा ओडिया में बात कर रहा है. बैठो हिंदी में. वो फील नहीं आता हिंदी में बोलने. भाई आप बोले बोले. गूंगा कौन सी भाषा में बोले. अरे कुछ पूछो मैं बोलता हूँ गूंगे जैसा. कैसे हो. बट आइडिया सर. बट आइडिया सर. बढ़िया. पर गूंगा तो वो था जो बोल नहीं पाता ना. हिंदी पर मैंने वो थोड़ा गूंगा हिंदी में बोल पाता. ओडिया में बोल आपने हकले की तरह बोलना. ऐसे ही सर मेरे एक भाई है उनके साथ बात करते करते. एक सेकंड. नॉर्मल आदमी है तुम्हारे गांव में. आपका भाई हकला है. भाई नहीं पड़ो मतलब जो बाजू में रहते. तो आप उससे क्यों ऐसे बात कर रहे हैं. तो उसको भी वो बिचारा हो रहा है. हेलो ये भी कर. सर उसको भी वो किचड़ा के इसके तरह मेरा मजाक बना रहे हो. लंगड़े से क्या कैसे बात करते हैं. चल के आओ.
ये सिर्फ कॉमेडियन से भी कर लंगड़े के साथ आऊं चल के तो हो जाएगा चलेगा हां कर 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 जाने दे पूरा बोल भाई यार अब ऑल आउट ही जाओ यार अब क्या बचा ओ भाई हो जाएगा सर एलएच इज नॉट इक्वल टू आरएचएस कभी कभी कामयाबी की सीढ़ी एक टांग से चढ़ी जाती है लेकिन मेरे दोनों ठीक है ऐसे तो आपको नहीं लगता कि आप उनसे बात नहीं आप चिढ़ा रहे हैं उनको लगता है सर oh my God. जानबूझ के कॉमेडी पसंद है ना जानबूझ के उसके सामने भी कर देता हूँ अरे बट उसको पसंद है कि नहीं सवाल वो है सर ऐसे करके मैं रोड पास कर देता हूँ रोड ट्रैफिक में रोड पास कर तो कोई भीख भी दे जाता है नहीं ये जैसे दोस्त है आपके उनको पता है कि आप उनका मजाक उड़ा रहे हो और वो हंसते हैं आपके साथ में कि वो हंस रहे हैं कैसे हंसता है वो गुंगा नहीं वो नहीं हंसता वो मेरे से ऐसे ही बात करते हैं हंस नहीं पाता बराबर भी हंस नहीं पाता वो इसीलिए उससे ही बात रोता है वो रोता रहेगा घर पे जाके किसने देखा रोते हुए देखा नहीं रोते हुए इसको कभी भाई आपको पता है ना कि एक दिन भगवान से जवाब क्या देंगे आप भगवान को जवाब सर संतोषी माता का पूजा करके पैदा हुआ इतना कैफी बनना है मेरे को इस एक एक बार लाइफ में 0% सेल्फ अवेयरनेस जय संतोषी माँ सीरा रानी सीरा एक ये बहुत बढ़िया बन रहा है यार बढ़िया गोंगे से पूछो कभी आपको ये नहीं लगता कि जब ये वीडियो बाहर आएगी कोई अगर अपाहिज आदमी आपको देखेगा मारेगा सर लेकिन अपाहिज ना मैं भाग के जाऊंगा उसके सामने मैं बोल रही थी कि इट कम्स फ्रॉम वेरी नाइव एंड इनोसेंट प्लेस तो ये इनसेंसिटिव नहीं है आई टेक इट बैक उड़ीसा से विश्वा कल्याण रथ के बाद कोई दूसरा सोना निकल के आया आई टेक इट बैक संतोष भाई कैसे हो यार आप बढ़िया कोई पॉलिटिकल करेक्टनेस कुछ नहीं आप फुल यार ये शो आपके लिए बनाया ये शो थैंक यू जाने से पहले यार क्योंकि अब मुझे लगता है कि भाई लोगों को बड़ा बुरा लगेगा ये सब देख के तो कुछ आप कहना चाहेंगे अपने डिफेंस में जो हमारे अभाई लोग हैं उनके लिए गलत सोच रहे तो सोचने दो अभी हंसाना पड़ेगा लोगों को इतना ही तो आप असली में ये मीन नहीं करते नहीं ऐसे ही मजाक में ऐसे दोस्तों के साथ अभी फर्स्ट टाइम इधर कर रहा हूँ नहीं तो मजाक में ही दोस्तों के साथ ही करता हूँ समय तुझे कमेंट्स ही डिसेबल करने पड़ेंगे संतोष भाई के लिए यार कम ऑन तो टाइम टू स्कोर हिम शुरू करते हैं बलराज भाई से इस बार 10 on 10 Sonali ji 10 on 10 from Sonali 10 from Nishant Anwar 8 do number kyun kaate aapne wo pehle stand up bhi judge kar raha hu main jo kiya hai fir unfair hoga na baki contestant ke liye unfair to bahut kuch hoga isne kiya hai to theek hai yaar to maine aapko diye hain 8 so that makes your average 9 क्योंकि यू आर सो एंटरटेनिंग यू आर सो फनी एवरीवन लव्ड यू सो आई एम गोना गिव यू 9 × 1000 पॉप कॉइन्स मेरे भाई वो क्या होता है हो गया एक्सप्लेन ये दिख रहा है आपको ये यहाँ ये इसका ऐप इंस्टॉल इसका एक ऐप है तो इसमें आपको पॉप कॉइन्स मिलेंगे उससे आप यूज कर सकते हैं कपड़े खरीद सकते हैं ब्यूटी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं काफी कुछ खरीद सकते हैं पैसा कुछ भरने का नहीं है ना पैसा कुछ नहीं भरना है आपको फ्री में आपको मिलेगा उससे आप बढ़िया कटोरा खरीदें एक और कमाएं फिर आप व्हील चेयर नहीं आएगी इसमें टपरवेयर का कटोरा लेना ठीक है थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मेरे भाई मेक सम नॉइज़ फॉर शर्वरी बांदोडकर सो या हाय आई एम शर्वरी सो यूजुअली आई एम अ फुल टाइम कॉर्पोरेट मजदूर ऑफिस से ही आई हूँ
और आज सुबह सुबह ऑफिस में बंदी ने मेरा दिमाग खराब कर दिया. तो शी इज़ दिस वेरी रिच किड, ओके. सो शी लिव्स नियर द ऑफिस. तो रोज़ ऑटो से आती है वो. तो आज वो रो रही थी दैट आई हैड टू टेक माई डैड्स कार टू ऑफिस बिकॉज ऑटो के लिए छुट्टा नहीं था मेरे पास. मैंने बोला इसकी माँ का, मैं ट्रेन में फोर्थ सीट वाले की गोद में बैठ के आई हूँ और तू इसके लिए इसको इनकन्वीनियंस है. सो आई सेड लाइक व्हाट द एंड शी इज शिट रिच, लाइक वेरी रिच. शी डज नॉट इवन नीड टू वर्क. तो व्हाई डज शी कम इन ऑटो? वो बस सेल्फ मेड का जो टैग होता है उसके लिए शी इज वर्किंग. सो आई सेड इफ आई ट्राई टू डू द सेल्फ मेड थिंग, मैं अपने घर से बाहर निकलूंगी, मैं किसी और सिटी में शिफ्ट हो जाऊंगी, मैं सेल्फ MAID बन जाऊंगी एंड मेरा वीकेंड सिर्फ चड्डियाँ धोने में निकल जाएगा. ये अमीरों के बच्चे झुकते हैं, कैल्विन क्लेन दिखता है, मैं झुकूंगी खाली छेद दिखेंगे. तो दैट्स सो बिजार. एंड सो द अदर डे आई वॉज ट्रैवलिंग बाय द मेट्रो. सो वन जेंटलमैन ही केम टू मी एंड ही सेड कैन यू हेल्प मी विद द टाइम. तो ऑफिस से अराउंड 9 o'clock निकली थी मैं. तो घड़ी में देखा, घड़ी 1400 आवर्स बता रही है. आई सेड लाइफ है मेरी. तो आई वाज लाइक नॉनसेंस, एब्सोल्यूट दैट्स टाइम. तो शर्वर जी, कोई बात नहीं, इट वाज अ बैड डे. यस, एंड अ बैड. तो इज दिस योर फर्स्ट टाइम? यस. दैट एक्सप्लेन. सो जोरदार तालियां फॉर शर्वर. थैंक यू. दिस इज योर फर्स्ट टाइम एवर? नो, आई हैव परफॉर्म वंस बिफोर. So this is like second time. You performed the same set before? No. Oh, okay. Yeah. तो जब पिछली बार जो किया था वो इससे वो कैसा गया? वो better गया था of course. यहाँ लिखा है कि you understand palmistry. तो आप हाथ भी पढ़ लेते हैं? Yes. पैसे लगेंगे? पैसे लगेंगे? दे दूँगा pop UPI कर दूँगा आपको. अरे बंदूक. You should try improv. ये बताओ समय का डाउनफॉल कब चालू होगा? मुझे तारीख दो. मुझसे जलते हैं लोग. सिखाओ इन्हें भी तरीका. आई थिंक शादी और मैरिज समथिंग लुक्स लाइक अ प्रॉस्पेक्ट बिकॉज आई थिंक आप में हवस बहुत है. शर्वरी जी, आप और क्या पढ़ सकते हो हाथ में? और क्या दिखेगा आपको हाथ में? मेरे हाथ में अगली बार मैं आपके लिए अच्छे चुटकुले लिख के रखूंगा. ओके. तो आप वो पढ़ लेना. आप शादी के अलावा और क्या क्या देख सकते हैं? डिवोर्स. हाँ, तो हो जाए. टू एक्सट्रीम्स. बलराज का यही घर से बाहर रहता है. बहुत घर पे बहुत अच्छी फैमिली है, प्यारे बच्चे हैं. यार ऐसे मत बोलो यार. तो शर्वरी, इट सेज हियर यू आर बाइसेक्सुअल. तो आपका सेट सुन के बोथ मेन एंड वुमेन फील राइट नाउ. ओके, सो यू आर रियली बाइसेक्सुअल यार. इसका सेट सुनने के बाद ना बाइसेक्सुअल लोग अपने घर पे कम आउट कर लेते हैं. बोलते हैं कि इसका मटेरियल सुन लिया, सह लिया, तो बाप की बेल्ट क्या है फिर. आपको बुरा तो नहीं लग रहा ना यार? नो नो नो. शर्वरी जी, आपके इंस्टाग्राम आईडी में SSSHHH है, तो ये एडवाइस आप स्टैंड अप में क्यों नहीं देते? अरे इट्स हर फर्स्ट टाइम. आई गॉट मेक सम नॉइस फॉर आई डोंट आई जस्ट फील लाइक गालियां बोला इज नॉट स्टैंड अप एंड गुड बाय समय. या दिस टू थिंग्स दे जस्ट अब्यूज इट फॉर नो रीजन. ग्रेट ओपनिंग. या थैंक यू. बट इट्स नॉट बैड. कन्फेस्ड टू योर पेरेंट्स और व्हेन यू केम आउट टू योर पेरेंट्स, that's a very brave step. So how did they react? ठीक है, अभी shaadi.com पे दो अकाउंट बनाएंगे. इंडियन पेरेंट्स तो भी शादी करवाएंगे. आपने उनको पहले दिखाया अपना स्टैंड अप या कुछ और उसके बाद बोला कि मैं बाइसेक्सुअल हूँ? नहीं नहीं. तो उनको तब उनको लगा कि बेटा बाइसेक्सुअल चलेगा? वो मत करना बेटा, कभी रिडेम्पशन वो करोगे तो समाज में क्या मुंह दिखाएंगे हम? भाई से भाई. बस ये छोड़ दो बेटा. व्हाट डू यू हु डू यू लाइक मोर, मेन और वुमेन? वुमेन मोर. ओह दैट मेक्स द टू ऑफ अस.
I also don't like men. Okay. I don't know about this world, yaar. So I'll sound like a dumb guy. In general, also I sound. But Sharwari ji, जब आप ऐसे airport जाती हैं और वो लड़की आपकी frisking करती है. No. She's not a creep, bro. Yeah. I'm not a creep. तो कैसा लगता है आपको उस वक्त? Just blank. Sir, आपको जब वो main male check आपको ऐसा नहीं होता अभी गर्ल्स वॉशरूम जाके कि वाह यार नहीं आई एम नॉट अ क्रीप यू आर नॉट अ क्रीप यू आर जस्ट बाय ओके यही मुझे पता नहीं था ना ये सब चीजों के बारे में तो अगर कुछ मैसेज आप देना चाहें बिकॉज़ देयर आर मेनी पीपल हु आर बाइसेक्सुअल बट दे आर अफ्रेड ऑफ कमिंग आउट तो इफ यू कैन गिव देम सम मैसेज इट्स नॉट अ बिग डील इट्स जस्ट नॉर्मल लेट्स नॉर्मलाइज इट लेट्स गो I mean, they have more options too, like, rather than us. Koi message for upcoming comedians. Don't try. Hey, come on, yaar. Aisa nahi, yaar. Don't worry about yourself. That's okay. You're a great person. And are you dating right now? Sorry? Are you dating? No. Someone? No. She has a crush on her colleague who's getting married. Exactly. Posh workshop mein gaye the aap kabhi? Nahi, posh. I know my psychiatrist told me that posh ke liye nahi lagta hai. Oh! So, बलराज घाई फाइव तो दैट मेक्स योर एवरेज सेवन नहीं नहीं दिखाना है वो कम ऑन नो इट्स सिक्स ओह नो ओह दैट यू आर प्रीटी सेल्फ अवेयर वेरी सेल्फ अवेयर या वेरी सेल्फ मेक सम नॉइज फॉर यार थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग शर्वरी कीप एट इट डोंट स्टॉप ओके वील स्टॉप हियर पता नहीं लाइट कब से बंद हो गए वॉट एवर बट इट वॉज अ ग्रेट एपिसोड दिस टाइम हम आधा दूसरी बार करेंगे ऑब्वियसली आई फिल्म इट राइट आफ्टर दिस बट आई वोंट अपलोड इट एट द सेम टाइम बिकॉज फिर कट्स करने में टाइम लगता है एंड इट टेक्स मोर टाइम एनी वे दिस वॉज एन अमेजिंग एपिसोड लाइक आई हैव टू से फर्स्ट वाओ शी वॉज सो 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 गुड आई रियली होप कि धीरे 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 शी लेवल अप थिकर स्किन एंड keep going in this particular field like ye unke liye bana hai she is very natural at it I don't know how much she has practiced and then made herself jo yahan pe khade the is tarah se sharon but yeah I mean I think even I am developing thick skin at the point right so I think it's not difficult it's uncomfortable ki kaisa kiya nahi hai kabhi life mein but it's not impossible so I hope she goes well with that for real And yeah, that's very true. Engaging with those kind of comments, it's just draining हमारे खुद के लिए ever. Even if it's people around you, I worked hard, so hard on myself so that कि मुझे comments अगर कोई आए तो वो affect ना करे क्योंकि दो तीन साल पहले करती थी Now it doesn't matter, no matter how bad it is. I can engage in it, but I can like, you know, play with the psychology. I can have fun with it. I can laugh at it. I don't get triggered anymore. So that's healing. I'm working on doing the same thing with people around me in real life. It's very triggering, very uncomfortable, but I know ek saal mein I'll be there as well. So I hope she does it and I hope we can see her in more stand-ups actually. She's very good. Uske baad wale... ठीक है आई स्टिल केम फ्रॉम अ वेरी इनसेंट प्लेस आई डिडंट फील लाइक वो जानबूझ के ऐसा कर रहे हैं इट वाज ऑल कूल इट वाज ऑल गुड आई एंजॉय इट आई जस्ट फील लाइक लोग रैप करना हो तो ज्यादा से ज्यादा गालियां घुसा के दे फील लाइक ओह दे डिड अ अमेजिंग जॉब और व्हेन इट कम्स टू स्टैंड अप समटाइम्स दे ऑल्सो फील लाइक दैट ये करना जरूरी है इट इफ इट कम्स नेचुरली आई डोंट नो आई एम नॉट जजिंग हर एंड सेइंग शी इज डूइंग इट पर्पसली हो सकता है वो ऐसे ही बात करते हो दैट्स डिफरेंट थिंग In my opinion, it's not good.
मेरे हिसाब से जो भी है अभी तक इट वॉज रियली अमेजिंग. आई होप सेकेंड पार्ट भी इसका इतना ही मजेदार हो. आई एंजॉयड. होप यू डिड टू. सी यू इन सेकेंड पार्ट. बाय एरीज. लव यू.